आप सभी को नमस्कार। मैं इस समय हरियाणा के यमुनानगर जिले में हूं और यह सहारण गांव है। मेरे साथ में अरुण कुमार जी हैं। आप फिटनेस ट्रेनर हैं, जिम भी चलाते हैं और लोगों को फिट भी करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, खुद भी बहुत फिट है और 2015 में इनको हरियाणा में इनको सिल्वर मेडल भी मिला हुआ है और अभी इन्होंने पिग फार्म खोल रखा है। हम इनसे जानते हैं उस फील्ड से आके इधर टर्न कैसे हुआ आपका, ये क्या था? सब मेरे को बचपन से ही मतलब बिजनेस लाइन में ही आना था। हाँ। और फिटनेस लाइन में मतलब इतना बेनिफिट नहीं है एज कम्पेयर टू पिग फार्मिंग, इसलिए मैं इस साइड में आया जी। कब से खोल रखा आपने? मेरे को 1 साल 1 महीने के आसपास हो गया था। एक बार दिखाइए। अच्छा, ये आपका ये फीड रूम है। ये इनका फीड रूम है। ये कौन कौन से है आपके पास में भी? सर ये मेरे पास रॉयल ग्रीन का मतलब सुपर ग्रोवर और स्टार्टर और ब्रीडर और फ्रोवर है। अच्छा, तो ये आपका रहने के लिए भी है और फीड रूम भी है ये आपका। अरुण कुमार जी, आपकी इसकी साइज क्या होगी इस पूरे सेट की? सर इसकी 60 लंबाई है और 30 ऐसे चौड़ाई है। 60 लंबाई और 30 चौड़ाई, मतलब 60 बाई 30 का है। है। और इसमें खर्चा कितना आया होगा लगभग? सर इसमें स्टार्टिंग में मतलब 3 लाख रुपए के आसपास कंस्ट्रक्शन पे। हाँ। और मैंने 50 जानवर से स्टार्ट किया था, तो मतलब 1.5 लाख रुपए के जानवर लिए, छोटे बच्चे। मतलब 4.5 लाख रुपए से आपने काम स्टार्ट किया। कितने जानवर है आपके पास में? अभी मेरे पास अप्रोक्सीमेट 100 जानवर है सर। जिस मादाएं कितनी है, सूरी कितनी है उसमें? इसमें 18 फीमेल हैं जो प्रेग्नेंट है इस टाइम। हाँ। और 2 मेरे पास नर। इससे पहले आपने सेल भी किया कुछ? हाँ, मैंने सर जो पहले मतलब जैसे मैं जो 50 पिगलेट्स ले आया था, तो उनमें से मतलब 31 मेरे मेल थे, तो उनमें से मैंने 2 मेल रख के बाकी कास्ट्रेशन करके वो सेल कर दिए थे। कितना पैसा मिला होगा उसमें? वो मेरे 2.5 लाख रुपए के आसपास सेल हो गए थे। तो मतलब आपको क्या लगता है, अगर आप बड़े जानवर लाते हो उस समय तो ज्यादा सही रहता है या वो छोटे से काम स्टार्ट हो ज्यादा ठीक था? हाँ, मैंने सर इसके बारे में सोचा था कि मैं बड़े जानवर से स्टार्ट करूं या छोटे से, बट मेरे दिमाग में एक बात थी कि अगर मैं बड़ी मान लो प्रेग्नेंट फीमेल ले आता हूँ और मेरे पास आते ही प्रेग्नेंट फीमेल मान लो 10 फीमेल भी मैं ले आता हूँ और आते ही मेरे पास बच्चे वो दे देती हैं, तो मेरे पास मतलब आते ही 100 एकदम पिगलेट्स हो जाते हैं। मैं उनको संभाल पाता या नहीं संभाल पाता, ये मेरे दिमाग में उस टाइम थोड़ा कंफ्यूजन था, इसलिए मैंने छोटे बच्चों से स्टार्ट किया। हाँ, लेकिन अगर मैं बड़े से स्टार्ट करता तो नो डाउट मैं थोड़ा जल्दी कमांड मतलब मेरे को रिटर्न मिल सकता। अच्छा, तो उनकी एक सबसे बड़ी जब बात यहाँ पे लगी कि बहुत कम इन्वेस्टमेंट में इन्होंने इस काम को स्टार्ट किया। और ये फ्रोइंग केज है। हाँ। और मतलब इनकी लंबाई जैसे एक फ्रोइंग केज की जो इंटरनेशनल साइज है उसमें मतलब कि 5 फीट बाय 7 फीट है ये। जी जी जी। हाँ, थोड़ा और हम आगे चलते हैं। ये फेरोइंग केज है जहाँ पे मादाएं बच्चों को जन्म देती है और इनसे जो बच्चों की जो कैजुअलिटी जो रहती है वो नील के बराबर रहती है, क्योंकि बच्चे जो है दब के नहीं मर सकते। दूसरी तरफ हम और देखेंगे तो जो मादाएं हैं एक छोटी जगह पे उन्होंने फिक्स कर रखी है, पानी की व्यवस्था पर्याप्त है यहाँ पे और फीड जो है वो भी यहाँ पे है। ये जो कम जगह में आपने ज्यादा से ज्यादा यूज करना चाहा है इस जगह को। जी सर, इसकी वजह बताइए थोड़ा। सर इनको गेस्टेशन केज बोलते हैं। हाँ। और गेस्टेशन केज में मतलब इसकी लंबाई जो इंटरनेशनल साइज है वो 2 बाय 7 की होती है। तो इसमें एक तो मतलब जानवर जैसे एक प्रेग्नेंट फीमेल है तो वो आपस में जैसे मान लो 2 फीमेल साथ में है तो वो लड़ती हैं आपस में, तो इनका लड़ने का खतरा कम हो जाता है। और इसकी वजह से मान लो अगर कोई प्रेग्नेंट फीमेल है तो वो कई बार बच्चे गिरा देती है, तो उसका मतलब खत्म ही हो जाता है। तो ये जो चीज है बहुत ही अच्छी है और आप भी इस चीज का ध्यान रखिए कि जब भी अगर आप मादा को क्रॉस कराते हैं तो क्रॉस कराने के अगर आप परमानेंट नहीं रख सके तो कम से कम 15 से 20 दिन 25 दिन शुरुआती के क्रॉस के दिनों में उसको इस तरह से फिक्स करना चाहिए जिससे उछल कूद कम करेगी, लड़ेगी कम। ऐसे में क्या है कि उसका जो सीमन है वो ज्यादा से ज्यादा बच्चों की ग्रोथ कराएगा। जब ये ब्याएगी तो ज्यादा से ज्यादा बच्चों को जन्म देगी। कुछ इसी तरह का आपने किया है। एक और इन्होंने जुगाड़ सिस्टम इजाद किया है, वो भी हम बताते हैं। ये बहुत कम जगह में देखने को मिलता है। ये इन्होंने परमानेंट फीड का कर रखा है। इसमें कितने, ये जो आपने बनाया है ये आइडिया कहाँ से है आपके पास?
सर मैं मतलब बहुत टाइम से ही मतलब नेट पे वीडियो देखता रहता हूँ जो हाँ। मतलब इंटरनेशनल में कैसे करते हैं। हाँ। तो वहां से मैंने देखा कि अगर मैं मतलब हाँ जी बताइए। अगर मैं मतलब इनको हर रोज दिन में 1 या 2 बार फीड देने की बजाय हाँ। मतलब परमानेंट कुछ ऐसा जुगाड़ करूं जिससे मैं मतलब कि कई दिन तक मेरे को फीड बार बार डालने की जरूरत ना पड़े। हाँ। तो इसलिए मैंने ये बनाया था। ये जुगाड़ ये कितने के क्या आपके पास कॉस्ट कितनी लगी इसमें? सर इसके मेरे पास मतलब अपनी प्लेटें थी इसलिए मेरे पास खर्चा कम आया, अदरवाइज तो इसका खर्चा 11,000 के आसपास है। अच्छा, लेकिन ये पुरानी पहले से आपके पास पड़ी हुई थी तो खर्चा कम आया, लेकिन एक अच्छा जुगाड़ आपने सिस्टम किया। अब तो आप नेट पे इस तरह इंटरनेशनल चीजें हैं जो पैरामीटर्स वो देखते रहते हो। जो नस्ल है वो कौन सी है अभी? सर मेरे पास लार्ज व्हाइट यॉर्कशायर है। लार्ज व्हाइट यॉर्कशायर है। तो आप फैटरिंग पे काम करते हैं या फिर बच्चों पे? सर मेरा जो मैक्सिमम काम है फैटरिंग पे, क्योंकि मेरा मानना ये है कि इन फ्यूचर ब्रीडिंग का काम कहीं ना कहीं डाउन होने वाला है। सेल में कोई किस तरह की कोई परेशानी आती है? सेल में किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपके पास 1,000 जानवर भी तैयार हैं तो 1 दिन में सेल है। अरुण कुमार जी, वैक्सीन वगैरह मेडिसिन का जहां तक नॉलेज है वो आपको है, ट्रेनिंग ले रखी है आपने या फिर आप किस तरह नॉलेज रखते हैं? सर मतलब इसमें मैं 3 तरह की वैक्सीन करता हूँ, HST, FMD और स्वाइन फीवर मेन। वो प्रॉपर कर देते हैं? प्रॉपर। मेडिसिन वगैरह का ध्यान किस तरह से रखते हैं आप? आपको जानकारी है या फिर किससे? नहीं, मैंने सर मतलब मेडिसिन वगैरह मैंने सर्टिफिकेशन करी थी सरकारी फार्म मिठापुर से 2013 में, और अब 1 साल मेरे को हो भी गया तो मैं खुद ही वैक्सीन हो गया या जो भी कुछ प्रॉब्लम आती है तो खुद ही करता हूँ। क्या क्या समस्याएं आई पिछले 1 साल के दौरान आपको? 1 साल के दौरान सर जैसे स्टार्टिंग में था मेरा मतलब 2-3 जानवर मेरे डेथ हुई थी। वो किस वजह से हुई थी? उनका मतलब जो फीमेल थी मेरी, वो आपस में लड़ के उनकी कुल्ला टूट गया था, कुल्ले की हड्डी टूट गई थी। तो इसलिए मेरे को सेल करनी पड़ी। मेरे को उतना रेट भी नहीं मिला उनका क्योंकि वो बीमार, वेट भी एकदम बहुत डाउन हो गया था उनका। और इसी वजह से मैंने मतलब ये मेन गैस्टेशन केज वगैरह बनाए। तो वो प्रॉब्लम थी। फिर उसके बाद टाइम टू टाइम कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आती रहती है, वो आप फील्ड में आओगे तो उसके बाद ही पता चल जाएगा। आप फिटनेस ट्रेनर हो, लोग इस काम को थोड़ा सा देखते हैं कि ये काम बड़ा काम समझते हैं इसको, ऐसे नौजवानों को आप क्या कहना चाहेंगे? सर देखो, गांव में या शहर में कहीं ना कहीं अभी भी ये बात तो है ही है। हाँ। आप ये काम कर रहे हो, ये गंदा काम है, ये है वो है। हाँ। मेरे को ही बोलते हैं, अभी भी हाँ। बोलते हैं, बट मेरे को इससे फर्क नहीं पड़ता सर, मैं यही कह रहा हूँ। और दूसरा, अब आगे जो नई पीढ़ी है ना, उसके मतलब सोच चेंज हो रही है। ये तो मतलब पुराने जो लोग थे हमारे, वही उनका मानना था कि हाँ भाई ये तो काम हमारे लायक नहीं है, ये है वो है। बट अब से सोच चेंज हो रही है सर, सोच चेंज हो रही है। तो अरुण कुमार जी का कहना है कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग, और इसी में लोग पीछे रह जाते हैं। लोग क्या सोचेंगे, अगर वो भी हम ही सोचेंगे तो इसमें लेकर हम पीछे रह जाएंगे। तो इसलिए जो भी काम करो दिल से करो और मेहनत के साथ में करो। सुरेंद्र मोहनपुरिया, हरियाणा।